अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बता दूंगा कि आपके वीवो फ़ोन में जो साउंड प्रॉब्लम कर रहा है उसको सॉल्व कैसे करें। ठीक है जी। तो इस चीज़ को सीखने के लिए आप लोगों ने वीडियो को अच्छी तरीके से आपने देखना है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, आपने जाना है अपने मोबाइल सेटिंग के ऊपर। क्या होगा, इसमें जाएंगे। जब ये ओपन होगा तो आपने ढूंढना है अबाउट फ़ोन। किसी किसी मोबाइल में किसी लास्ट लास्ट में होगा, किसी किसी मोबाइल में सबसे टॉप पर होगा। अगर आप यहाँ पर ये चीज़ नज़र नहीं आ रहा हो आपको, तो ये आप यहाँ पर भी लिख के इसको निकाल सकते हैं। अबाउट फ़ोन सर्च करेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे होगा ये अबाउट फ़ोन यहाँ पर आपको मिलेगा। ठीक है जी। फिर अबाउट फ़ोन में आप जाएंगे। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद आपने स्क्रॉल डाउन नीचे की तरफ करना है। इसमें जाएंगे तो बिल्ड नंबर आपने ढूंढना है। अगर किसी मोबाइल में बिल्ड नंबर नज़र नहीं आए तो आपने क्या करना है, थोड़ा सा नीचे आने के बाद सॉफ्टवेयर वर्जन ये आपको नज़र आएगा। इसके ऊपर आपने 6 से 7 दफ़ा क्लिक करना है। ठीक है जी। तो यहाँ पर नो नीड योर डेवलपर इज़ ऑलरेडी ओपन ये लिख के आएगा। फिर आपने क्या करना है, बैक चले जाना है। बैक चले जाएंगे। फिर आपने यहाँ से आपके सिस्टम मैनेजमेंट में जाएंगे। यहाँ से आपने बैक आना है, डेवलपर ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। जब डेवलपर ऑप्शन ओपन हो जाएगा तो आपने इसको ऑन करना है। ठीक हो गया जी। इसको ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद आपने सबसे नीचे जाना है। नीचे जाएंगे थोड़ा सा और नीचे जाएंगे तो यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर नज़र आएगा कि डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम, इसको आपने ऑन करना है। ठीक है जी। इसको आपने क्या करना है, ऑन करना है। ठीक है। अब आपने क्या करना है, बैक चले जाना है। बैक आने के बाद आपके मोबाइल में साउंड एंड वाइब्रेशन ये वाला ऑप्शन आपको नज़र आएगा। इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। तो देखें यहाँ पर आपके फ़ोन म्यूट होना चाहिए, म्यूट ऑफ होना चाहिए। ठीक है जी। यहाँ पर यूज़ द वॉल्यूम बटन टू एडजस्ट, सिर्फ मीडिया के लिए, ये रिंग ट्यून के लिए, ये आपने मीडिया के ऊपर ही रखना है। ठीक हो गया जी। फिर आप नीचे थोड़ा सा नीचे आना है, एयर कस्टमाइज साउंड एयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट, इसके ऊपर आपने क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसको ऑन रखना है। इसको यहाँ पर आपने क्या करना है, ये अबाउट 60 ईयर ओल्ड ये वाला आपने इसके ऊपर सेटिंग करना है। तो ये करने से क्या होगा, आपके मोबाइल फ़ोन में जो है जो साउंड की जो कमी आ रही थी, साउंड प्रॉब्लम कर रहा था, वो बिल्कुल क्या होगा जी, बिल्कुल ही सॉल्व हो जाएगा। ठीक है जी। बहुत वीडियो शुक्रिया पसंद जी। आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।